वालेकुम और हमारे मेस वर्ल्ड कोर्स की आठवीं क्लास में खुशामदी अपनी सातवीं क्लास में हमने अपने डॉक्यूमेंट्स में तस्वीर और ग्राफिक्स शामिल करने के बारे में सीखा आज हम अपनी दस्तावेज़ा में स्पेलिंग और ग्रामर की गलतियों को चेक करने और दुरुस्त करने पर तवज्जो मरकूज़ करेंगे एम एस वर्ल्ड एक बिल्ट इन स्पेल चेक फीचर के साथ आता है जो आपको स्पेलिंग की ग़लतियों की शनाख़त और दुरुस्त करने में मदद करता है स्पेलिंग की जांच की खसूसियात को इस्तेमाल करने के लिए रिव्यू टैब पर क्लिक करें फिर स्पेलिंग और ग्रामर पर क्लिक करें इसके बाद एम एस आपकी डॉक्यूमेंट को स्पेलिंग और ग्रामर की गलतियों के लिए स्कैन करेगा और तस्ही के लिए तजावीज़ फराहम करेगा एम एस वर्ल्ड में ग्रामर फीचर भी है जो आपको आम ग्रामर की गलतियों की निशानदेही और दुरुस्त करने में मदद कर सकता है ग्रामर चेक फ़ीचर को इस्तेमाल करने के लिए रिव्यू टैब पर क्लिक करें और फिर स्पेलिंग और ग्रामर पर क्लिक करें एम एस फिर ग्रामर की ग़लतियों के लिए आपके डॉक्यूमेंट को स्कैन करेगा और इस्लाह और तजावीज़ फराहम करेगा आप अपनी ज़रूरतों के मुताबिक एम एस में अपनी स्पेलिंग और ग्रामर की सेटिंग्स को कस्टमाइज़ कर सकते हैं मिसाल के तौर पर आप अपनी मर्ज़ी के मुताबिक डिक्शनरी में मखसूस अल्फाज शामिल कर सकते हैं जिन्हें मसूल मुस्तबिल के डॉक्यूमेंट्स में सही और स्पेलिंग वाले अल्फाज के तौर पर पहचानेगा तसर करें कि आप स्कूल के लिए एक रिपोर्ट लिख रहे हैं और आप इस बात को यकीनी बनाना चाहते हैं कि ये स्पेलिंग्स और ग्रामर की गलतियों से पाक है आप एम एस वर्ल्ड में बिल्ट इन स्पेल चेक ग्रामर फीचर इस्तेमाल कर सकते हैं ताकि किसी भी गलती की दही और उसे तिरस्तक किया जा सके आप अपनी स्पेलिंग और ग्रामर की तरतीबात को अपनी तहरीर के अंदाज़ और तरजीहात के मुताबिक भी बना सकते हैं असाइमेंट के लिए एक नई डॉक्यूमेंट बनाएं और जानबूझकर कम से कम दस स्पेलिंग और ग्रामर की गलतियां शामिल करें एम एस स्पेल चेक और ग्रामर चेक फ़ीचर को इस्तेमाल करें ताकि गलतियों की निशानदेही हो और उनको दुरुस्त करें फिर अपनी स्पेलिंग और ग्रामर की सेटिंग्स कस्टमाइज बनाएं और स्पेलिंग की जांच और ग्रामर की जांच की खसूसियात को दोबारा चलाएं। ताकि मालूम हो सके कि आया हदायत लागू हुई हैं दस्तावेज़ को महफूज करें और डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर शेयर करें गुड लक